दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि पोको M3 मोबाइल का एयर स्पीकर किस तरह तब्दील करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले इसका सिम ट्रे निकाल दे। सिम ट्रे निकालने के बाद इसका बैक ढक्कन खोल दे। तो दोस्तों बैक ढक्कन इसका जो नीचे चार्जिंग पोर्ट वाली जगह है, ये जगह थोड़ी सी नरम होती है, तो इस जगह पर ब्लेड वगैरह या चिमटी वगैरह को इसको थोड़ा सा ऊपर करके इसमें नाखून को साले और इसके जो क्लिप है वो खोल दे। और बैक ढक्कन को खींचना नहीं है, क्योंकि इसमें फिंगरप्रिंट वाला सेंसर जो होता है उसका रिबन होता है, वो मेन बोर्ड पर लगा होता है, तो खींचने से वो टूट भी सकता है। उसको उसके साथ ही रख कर इसके पेच खोल दे, ये ऊपर इससे वाले, और इसका ये कवर जो है ये निकाल दे। सबसे पहले आपने फिंगरप्रिंट का जो सेंसर है इसका रिबन निकालना है और इसको एक साइड पर रख दे। इसके बाद आपने सबसे पहले बैटरी डिस्कनेक्ट करनी है और उसके बाद डिस्प्ले वाला जो जैक है ये डिस्कनेक्ट करके एंटीना केबल निकाल दे और इस मेन बोर्ड को मोबाइल की हड्डी से निकाल दे। अगर इस पर पेच हो तो वो पेच खोल दे, अगर पेच नहीं हो तो फिर इसी तरह इसको निकाल दे और इसको भी एक साइड पर रख दे। और इसके बाद आप देख सकते हो ये ऊपर वाला इसका एयर स्पीकर है, तो इसको थोड़ा सा गर्म करके ब्लेड वगैरह से, सख्त ब्लेड जो होता है उससे उसको खींच ले। और इसका जो ये फ्लेक्स है ये भी नीचे इसमें गम लगा होता है, तो उसको भी एहतियात से खोलना है। अगर ख़राब है तो आप जिस तरह निकाल सकते हो निकालो, और अगर सही मोबाइल से निकाल रहे हो तो फिर इसको एहतियात करने, क्योंकि ये रिबन बहुत जल्दी कट जाता है। इसके बाद इसमें दूसरा लगा दे। अगर इसकी आवाज़ लो हो तो इसकी सफाई कर दे, अगर उससे हो गया, वरना फिर नया लगा दे। और इसका रिबन सही तरीके से इस पर रख ले कि इसके जो पिन होते हैं इसके साथ सही लगे, फिर ये काम करेगा। अगर गलत हुए तो फिर पिन नहीं लगेंगे तो इसमें करंट वगैरह नहीं आएगा, तो ये काम नहीं करेंगे। इसके लिए ये हड्डी में सही जगह बनी होती है, तो उसी जगह पर इसको बिठाना है। ये लगाने के बाद इसमें मेन बोर्ड लगा दे। तो मेन बोर्ड के नीचे ये फ्लेक्स वगैरह नहीं आने चाहिए, ना ही एंटीना केबल, ये इसके ऊपर आने चाहिए। जब मेन बोर्ड पूरी तरह बैठ जाए सही तरह से, तो इसके बाद आपने डिस्प्ले वाला जैक और बैटरी का ये जो जैक है वो लगा ले। तो दोस्तों मोबाइल का जो बोर्ड है वो पूरी तरह से सही बैठना चाहिए। अगर उसमें 19-20 का फ़र्क भी हुआ तो फिर आपके लिए मसला होगा, इससे आपका मोबाइल भी डेड हो सकता है, क्योंकि अगर आप ज़ोर दोगे तो वो टूट भी सकता है। और फिर एंटीना ये फिंगरप्रिंट वाला जो सेंसर है उसका जैक लगा कर इस पर बैक कवर रख दे और इस पर दोस्तों पेच लगा रहे। तो दोस्तों आपने वही पेच लगाने हैं, दूसरे पेच नहीं लगाओगे, क्योंकि अगर आपने बड़े पेच लगा दिए तो ये नीचे स्क्रीन में चले जाएंगे और आपकी स्क्रीन को तोड़ देंगे। इसमें अक्सर छोटे बड़े पेच होते हैं, जहाँ पर छोटे पेच लगते हैं वहाँ पर छोटे पेच लगाए, जहाँ पर बड़े पेच लगते हैं वहाँ पर बड़े पेच लगाए। पेच लगाने के बाद इसका जो बैक कवर है इस पर रख कर सीधा रख दे और थोड़ा सा ज़ोर दे दे तो ये खुद ब खुद बैठ जाएगा। ज़्यादा ज़ोर देने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसे आपका स्क्रीन भी टूट सकता है। तो दोस्तों बैक कवर लगाने के बाद इसमें सिम ट्रे डाल दे। दोस्तों वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया।